بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد کل میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا ہے فلا تزکو انفسکو اپنے آپ کو اچھا نہ قرار دو اپنے آپ کو پاک باز نہ بتاؤ یعنی یہ سمجھو کہ ہمارے اندر کوتاہیاں ہیں ہمارے اندر عیب ہیں ہمارے اندر کھوٹ ہے یہ سمجھے گا تو آدمی اپنے آپ کو افضل بہتر نہیں سمجھے گا اپنے آپ کو افضل بہتر عمدہ سمجھنے والا یہ پاگل ہے بے وقوف ہے حکم یہ ہے کہ اپنے آپ کو کمزور سمجھو حقیر سمجھو ذلیل سمجھو سب سے کمتر سمجھو قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات میں ایک جگہ بیان کیا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالی سے دعا کی تھی اس دعا میں ایک جملہ یہ بھی ہے وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ اے اللہ جس دن سارے لوگوں کو قیامت میں اٹھایا جائے گا اس دن مجھ کو رسوا نہ فرما یہ دعا بڑی عجیب و غریب دعا ہے سوچنے کی بات ہے کہ یہ دعا نکل رہی ہے اس معظم محترم مقدس ہستی کی زبان سے جن کو اللہ نے دنیا کے اندر خلت کا مقام دیا اللہ تعالی نے خود فرمایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اللہ تعالی نے ابراہیم کو اپنا خلیل اور اپنا دوست بنا لیا ہے اتنے بڑے خلت کے مقام پر ہونے کے باوجود ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا کرتے ہیں وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ کہ اللہ جس دن لوگوں کو قیامت میں اٹھایا جائے گا مجھ کو رسوا نہ فرما اللہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے اندر کتنی عاجزی تھی اپنے آپ کو کیا سمجھ رہے تھے اپنے آپ کو کچھ بھی سمجھتے تو کیا اللہ سے دعا کرتے میں اتنا بڑا پیغمبر ہوں میں اتنا بڑا اللہ کا خلیل ہوں میں ایسا اور ایسا ہوں مجھے اللہ نے اتنا اونچا منصب اتنا اونچا مقام اتنے اونچے صفات اتنے زبردست کمالات دیے ہیں وہ آدمی جو یہ سمجھے گا اس کی زبان سے کبھی یہ تو نہیں نکل سکتا اللہ مجھ کو رسوا نہ فرما اللہ اکبر معلوم ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو سب سے حقیر سمجھ رہے تھے اور ان کا خیال یہ ہونے لگا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو ذلیل کر دیں ہے کیا میرے اندر کیا کمال ہے میرے اندر کیا خوبی ہے میرے اندر اس لیے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو ذلیل کر دیں رسوا کر دیں اس لیے اللہ سے عاجزانہ طور پر دعا کی کہ اللہ مجھ کو قیامت کے دن رسوا نہ فرما اس سے معلوم ہوتا ہے اتنے بڑے اونچے منصب پر فائز ہو کر بھی سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کی عاجزی اور انکساری کا کیا مقام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارے پیغمبروں کے سردار لیکن اس کے باوجود اپنے آپ کو کہتے تھے انا عبد میں بندہ ہوں
मैं गुलाम हूं। और फरमाया अना आकुलु कमा आकुलुल अब्द, मैं खाना इस तरह खाता हूं जैसे कि गुलाम खाया करता है, जैसे गुलाम बैठता है, गुलाम के अंदर जैसी आजिजी इंकिसारी तवाज़ो होती है वही मेरा भी हाल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मकाम है वो सबको मालूम, उसके बावजूद आप अपने आप को सबसे हकीर समझते थे। इसी तरह तमाम पैगंबरों का हाल था, तमाम मौलिया अल्लाह का हाल था। हजरत आयशा सिद्दीका के बारे में आता है कि उन्होंने किसी परिंदे को दरख्त पर बैठा हुआ देखा था तो फरमाया ऐ काश मैं ये परिंदा होती, न सवाल होता न जवाब होता, अगर अल्लाह सवाल कर ले क्या जवाब दूंगी, अगर अल्लाह के यहां पूछ हो जाए मेरा क्या हाल बनेगा, ऐ काश कि मैं परिंदा होती तो कितना अच्छा था। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु हुजूर अक्दस सल्लम के बाद सारी कायनात में सबसे अफजल, पैगंबरों के बाद सबसे ऊंचा मकाम हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु का है। उनके बारे में भी आता है कि उन्होंने कभी एक तिनका उठाकर कहा ऐ काश कि मैं तिनका होता, कयामत के दिन जवाब देना होगा मेरे पास क्या आमाल है कि मैं जवाब दूं, मेरे पास क्या जखीरा है कि मैं अल्लाह को मुंह दिखाऊं, ये कहकर रोते थे और तिनके को उठाकर कहते थे ऐ काश मैं तिनका होता तो कितना अच्छा होता। इससे मालूम होता है कि आदमी का कमाल यह है कि वो सारा कमाल होने के बावजूद अपने आप को बेकमाल समझे। जो बेकमाल है वो तो बेकमाल है ही, बेकमाल आदमी अगर अपने आप को बाकमाल समझे ये तो भाई उसी का कमाल है, ये तो उसी का कमाल है। हुक्म तो ये है सारे कमालात होने के बावजूद अपने आप को बेकमाल समझो, हकीर समझो। हजरत अंबिया का यही तर्ज है, मैंने दलील आपको दे दी वला तुहजिनी यौम युबअसून, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वतीरा तरीका है वही, वो भी हमारे लिए दलील। सहाबे किराम का हाल बताया, उनका भी हाल यही था, इतने ऊंचे मनसब पर फाइज होने के बावजूद अपने आप को बेकमाल समझते थे, हकीर समझते थे, अल्लाह के सामने खड़े होने का डर खौफ होता था कि हमारे पास तो कुछ नहीं है अल्लाह को क्या जवाब दे। तारीख में आता है कि हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन मुबारक जो बड़े मुहद्दिस थे, फकीह थे, सूफी और बुजुर्ग थे, मुजाहिद भी थे, उनका मामूल यह था कि हर साल एक साल जिहाद में जाते थे और एक साल हज में जाते थे। जिस साल हज को जाते उसके दूसरे साल वो अपने आप को मुख्तस कर देते थे कि जिहाद में जाऊंगा, जिंदगी भर इसी तरह अमल रहा। उनके बारे में आता है कि एक बार उनके शागिर्द रशीद अलस्तबा उनसे मुलाकात के लिए गए तो देखा कि हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक बहुत ही गमजदा परेशान हाल बैठे हुए, सलाम किया बैठ गए, खैर खैरियत पूछी, रूखा सूखा सा जवाब दे दिया, कोई इंबिसात तबीयत के अंदर कोई इंशराह मौजूद नहीं था। इंसान पर मुख्तलिफ हालात आते हैं तो अब एक ऐसा हाल था उनके ऊपर कि वो गमजदा थे, परेशान मालूम हो रहे थे। शागिर्द ने पूछा कि हजरत कोई तबीयत खराब है, कोई परेशानी है? उन्होंने कहा नहीं, तबीयत अच्छी है, कोई परेशानी है
नहीं कोई जाहिरी परेशानी नहीं। कहा कि आपका चेहरा तो ये कह रहा है कि आप बहुत परेशान हैं। तो उन्होंने फरमाया कि भाई आज रात, आज सुबह मैंने एक बहुत जुरतमंदाना काम कर लिया है, मैंने आज एक बहुत जुरतमंदाना काम कर लिया है, इसकी वजह से थोड़ी परेशानी है, हो रही है तबीयत के अंदर। उन्होंने सोचा कि हजरत ने ऐसा क्या काम कर लिया होगा। पूछा कि हजरत क्या बात हो गई, तो कहा कि आज रात हस्ब मामूल नमाज वमाज पढ़ने के बाद मैं अल्लाह के लिए, अल्लाह के सामने दुआ करने में मशगूल हो गया, और दुआ करते करते ये भी कहने लगा ऐ अल्लाह मुझको जन्नत दे दीजिए। कहने लगे कि मेरा मुंह है कि मैं अल्लाह से जन्नत मांगूं? मैं ऐसा हकीर, ऐसा जलील, ऐसा बेकमाल, ऐसा ऐबदार, गुनाहों का जो है मरकज, और मैं अल्लाह से कह रहा हूं अल्लाह जन्नत दे दे। ये जो मेरे से हरकत हो गई इसके ऊपर मैं बहुत परेशान हूं कि मैंने ऐसा क्यों कर लिया है। अल्लाहु अकबर, जरा सोचो, अंदाजा करो। हम तो रोजाना बोलते हैं लेकिन कभी एहसास नहीं होता, लेकिन वो हजरात हर बात समझते थे, हर बात हकीकत तक पहुंचते थे, हर बात की हकीकत तक पहुंचते थे। इसलिए उन हजरात को इन सब चीजों पर ऐसे हालात तारी हो जाते थे। तो कहने लगे कि मैं सोच रहा हूं कि इतना बड़ा जुरतमंदाना काम मैंने कर लिया, अल्लाह से मैंने कह दिया कि अल्लाह मुझे जन्नत दे दीजिए, कहां हूं मैं जन्नत के काबिल? अगर अल्लाह पूछ ले कि तूने जन्नत मांगी थी, क्या तू जन्नत के काम किया है, तो क्या जवाब दूंगा? अल्लाहु अकबर। यह था उन हजरात का हाल। इसको कहते हैं आजिजी, इसका नाम है तवाजो। इसलिए अल्लाह ने कहा फला तुज़क्कू अनफुसकुम, अपने आप को बेहतर न समझो, अपने आप को पाकबाज न समझो। देखो ये सब हजरात हैं जो अपने आप को इस आयत का मिसदाक बना रहे, इस आयत पर अमल करके दिखा रहे हैं। सब कुछ करने के बाद उनका मुजाहदा है जिंदगी भर का, उनका इल्म है बहुत ऊंचा, उनका तकवा है पहाड़ों जैसा, उनकी इबादत और रियाजत है जिसकी कोई इंतहा नहीं, लेकिन इस सब कुछ होने के बावजूद अपने आप को खाली खोली समझ रहे हैं। अल्लाह को यही अदा बहुत पसंद होती है। हजरत हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह बड़े साहेब निस्बत बुजुर्ग थे, बहुत बड़े अल्लाह वाले थे, हत्ता के बड़े बड़े उलमा उनकी जूतियों को छूने में फख्र महसूस करते थे। कैसे कैसे अपने जमाने के आफ्ताब और महताब उनके गिरविदा हो गए, उन पर कुर्बान हो गए, उन पर निछावर हो गए, उनके खादिम बन गए। मौलाना कासिम नानोतवी, क्या इल्म था उनका, जिनके बारे में उलमा लकब देते हैं हुज्जतुल्लाही अलल अर्ज। मौलाना कासिम नानोतवी जमीन के ऊपर अल्लाह की एक हुज्जत है, दलील है अल्लाह की, उनका वजूद एक दलील है, दीन के लिए दलील, अल्लाह के लिए दलील है। उनको देखे तो समझ में आ जाए दीन क्या है, इतने बड़े आदमी थे। लेकिन वो भी हजरत मौलाना इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह से जाकर बैत हो गए। हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही, हदीस के इल्म में और फिका के इल्म में उनकी कोई नजीर न थी। हत्ता के मौलाना अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि मैं तो अल्लामा शामी से भी ज्यादा अफका मौलाना रशीद अहमद गंगोही को समझता हूं। उसी करीब जमाने में आए थे अल्लामा शामी, उससे जरा पहले ही। तो फरमाया कि मैं तो उनसे ज्यादा अफका इनको समझता हूं।
हदीस में लाजवाब, फिक्र में लाजवाब, लेकिन वो भी जाकर मौलाना हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की से बैत हो गए। मौलाना अशरफ अली थानवी, जिनको दुनिया हकीमुल उम्मत कहती है, मुजद्दिदुल मिल्लत कहती है, 1000 किताबों के मुसन्निफ, कोई इल्म नहीं छोड़ा जिस पर उनकी तस्नीफ ना हो, कोई गोशा दीन का ऐसा नहीं छोड़ा जिसके ऊपर गुफ्तगू ना की हो। अल्लाह ने ऐसा जामे तरीन, जामे कमालात बनाया था, वो भी जाकर उनसे बैत हुए थे। वो हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की जिनकी ज्योतियों में इतने बड़े बड़े लोग चले गए, वो कैसे होंगे, उनका कमाल क्या होगा। लेकिन उसके बावजूद वो फरमाया करते थे, और उनकी आदत ये कि जो भी आदमी बैत होने की दरखास्त करता फौरन हाथ खुद ही पेश कर देते थे, लाओ हाथ। किसी ने कहा हजरत बैत होने आया हूं, कभी इनकार नहीं करते थे, जो भी आया बैत कर लिया, जो भी आया बैत कर लिया। और एक मौके पर फरमाया कि जो भी आता है मैं उसको इसलिए बैत कर लेता हूं, हो सकता है कि उसके हाथ में मेरा हाथ पड़ने से मेरी मग़फ़िरत हो जाए। अल्लाहु अकबर। वो तो आ रहे हैं हाजी साहब से अपनी इसलाह कराने के लिए, और हाजी साहब बैत करके ये समझ रहे हैं कि उनके हाथ से मेरा हाथ लग जाए तो मेरी मग़फ़िरत हो जाएगी। इतनी तवाज़ो, इतनी इंतिसारी, ये होती है औलिया अल्लाह की बात। बड़े पीर साहब हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी नव्वर अल्लाह मरकदहू, क्या मकाम था उनका। कहते हैं कि उनसे जितनी करामात सादिर हुई, उस जमाने के औलिया अल्लाह में किसी से इतनी करामतें नहीं देखी गई, बेशुमार करामतें उनसे जाहिर हुई है। ये तो जाहिरी करामतें, और जो बातिनी करामतें, बातिनी औसाफ, अल्लाह की मारिफत, ये अलग, वो तो है ही उनका मकाम। इल्म व अमल के जामे, शरीयत और तरीकत के जामे, जब उनका वाज होता था तो उनके वाज में 1,00,000 आदमी जमा होते थे। कितने? 1,00,000 आदमी। और उनका बयान होता था बहुत मुख्तसर, 10 मिनट 15 मिनट, बहुत बड़ा बयान। जब बयान होता था उनकी मजलिस में तो कई लोगों की लाशें मिलती थी, यानी लोग इतना असर कबूल करते थे कि उनकी रूह ही निकल जाती थी, लाशें। और कई हजार लोग वो होते थे जो उसी मजलिस के अंदर तौबा करते थे, शराबी, कबाबी, मुख्तलिफ किस्म के लोग, हर किस्म के लोग आते, और एक एक मजलिस के अंदर हजारों हजार लोग तौबा करते थे। इतना बड़ा मकाम, इतनी बड़ी तासीर, और ये जो तासीर थी वो असल में दिल की तासीर है, जुबान की तासीर नहीं। जैसे हमारे हजरत से वाकया सुना था कि एक बार जो है हजरत शेख अब्दुल कादिर जीलानी नव्वर अल्लाह मरकदहू ने अपने साहबजादे से फरमाया कि भाई आज तबीयत कुछ नासाज है, मजलिस में तुम बयान करो। अब वो बयान करने लगे, बयान करने लगे, बयान करने लगे, लेकिन कुछ भी लोगों पर असर नहीं हो रहा था। कुछ देर तक देखने के बाद हजरत ने फरमाया कि अच्छा भाई मैं कुछ कह देता हूं, और उन्होंने लोगों के सामने इतनी बात कही कि आज रात इस ख्याल से दूध रखा था कि सहरी करूंगा, लेकिन बिल्ली ने आकर सारा दूध पी लिया, और इसलिए सहरी खाने कुछ ना था, बगैर सहरी ही के मैंने रोजा रख लिया। बस इतना कहते ही लोगों पर एक ऐसी कैफियत तारी हो गई कि बजट तारी हो गया, और लोगों ने कपड़े पहनने शुरू कर दिए।
ये तासीर थी बयान की, हालांकि मामूली दो चार जुमले थे, लेकिन दो चार जुमलों ने लोगों के दिल और दिमाग को मुतासिर करके रख दिया। बाद में उनके बेटे ने पूछा कि हजरत अजीब बात है कि मैंने इतना लंबा चौड़ा बयान किया, कुछ भी असर नहीं हुआ, और आपने दो चार जुमले फरमाए तो अजीब कैफियत लोगों पर तारी हो गई। उन्होंने कहा फर्क यह है कि तुमने जुबान से कही थी और मैंने दिल से कहा था, तुमने जुबान से कहा था और मैंने दिल से कहा था। दिल से जो बात निकलती है वो असर रखती है, दिल पर जाकर असर करती है। तो ये हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह इतने बड़े औलिया अल्लाह में से हैं, किबार औलिया अल्लाह में से हैं। वो फरमाते हैं कि मैं अपने बारे में कुछ नहीं कह सकता कि हशर मेरा क्या होगा, जब कयामत का मंजर होगा और वहां पर गाड़ी मेरी चल जाएगी, अल्लाह बख्शिश का परवाना अता कर देंगे, तब समझूंगा कि मैं कामयाब हो गया, बाकी मैं यहां कुछ नहीं कह सकता कि मेरा क्या हाल हो। यह है औलिया अल्लाह के हालात, जिससे मालूम होता है कि अपने आप को बनाने के बावजूद, सवारने के बावजूद, इबादत और रियाजत के बावजूद, साहेब कमाल बन जाने के बावजूद, इल्म दीन की खिदमत के बावजूद, जाहिरी बातिनी तरक्कियात के बावजूद, अपने आप को हकीर और जलील और मामूली समझना, यह अल्लाह का मुतालबा है और उसके लिए सारी नजीरें आपके सामने पेश कर। अपने आप को ऐसा बनाओ, तकब्बुर में मुब्तला ना हो। जो आदमी बेजर्फ होता है, कमजर्फ होता है, वो कमजर्फ दो रकत पढ़ने के बाद ये समझने लगता है कि मैं जुनैद बगदादी बन गया हूं। दो चार रकतें पढ़ लेने के बाद ख्याल करने लगता है कि मैं इतने ऊंचे मकाम पर पहुंच गया हूं। ये बड़ा हकीर आदमी है, बड़ा जलील आदमी है। सब कुछ करने के बावजूद समझो कि मैंने कुछ नहीं किया है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने खुद इरशाद फरमा दिया, ला उक्सी सना अन अलैक अंत कमा असनी ताला नफसी। ऐ अल्लाह, मैं आपका हक नहीं अदा कर सकता, आपका सना का, हमद का, सताइश का हक मैं अदा करने से कासिर हूं। आपकी जात तो ऐसी है जैसे खुद आपने अपनी तारीफ की है, कोई इंसान क्या आपकी तारीफ कर सकता है। यह होना चाहिए। ये उस आयत का जो कल मैंने अर्ज किया था गोया के तकमिला है। जो बात कल अर्ज की थी उसके लिए पैगंबरों का उस्वा, औलिया अल्लाह का उस्वा, बुजुर्गों का उस्वा आपके सामने पेश किया गया है। अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।